हेलो एवरीवन। आज फिर मैं आपके लिए एक ऐसा घरेलू नुस्खा लेकर के आई हूँ जो आपके घुटनों के दर्द को बिल्कुल ठीक कर देगा। घुटनों में जैसे आपके चलने फिरने में आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, घुटनों का कैल्शियम ख़त्म हो चुका है, घुटनों से कट कट की आवाज़ें आती हैं, या फिर आपके घुटनों का ग्रीस ख़त्म हो चुका है, तो ये नुस्खा ज़रूर आजमाइएगा फ्रेंड्स। अगर आप इसे आज से ही लेना शुरू करेंगे तो आप 2 दिन में ही फर्क देखिएगा, आपके घुटनों का दर्द कैसे दूर हो जाता है। तो आपको करना क्या है, आपको लेने हैं सफ़ेद तिल। जो ये सफ़ेद तिल होते हैं गुणों का भंडार होते हैं, कैल्शियम इसमें बहुत ज़्यादा प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है और हमारे घुटनों के दर्द, कमर के दर्द को दूर करता है। क्योंकि आजकल कैल्शियम की कमी जो हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा होती जा रही है, उसकी कमी हमारे जो हम खाना खाते हैं उससे पूरी नहीं होती है। तो आपको अलग से कैल्शियम की गोली लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस ये नुस्खा लीजिएगा और आप अपने कैल्शियम की कमी को पूरा कर सकते हैं इस घरेलू नुस्खे को लेकर के। तो आपको इसे कैसे बनाना है, 1 चम्मच शुद्ध देसी घी आपको एक कढ़ाई में डाल देना है और इसमें आपको सिर्फ 1 चम्मच सफ़ेद तिल डालकर अच्छे से इन्हें भून लेना है। तो इस रेमेडी को ध्यान से जरूर देखिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि ये आपके बहुत ही काम आएगी। आपके शरीर में होने वाले जो दर्द है, जो आपको पता भी नहीं चलते कि हमारे शरीर में दर्द क्यों हो रहा है, ये ज़्यादातर कैल्शियम की कमी से होता है। जैसे ही आप थोड़ा सा काम करते हैं, थक जाते हैं और आप पूरा दिन बहुत ही ज़्यादा कम एनर्जी फील करते हैं, तो ये सब कारण कैल्शियम की कमी से होता है और इसे आप नज़रअंदाज करते रहते हैं। डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपको बहुत ज़्यादा दवाई दे देते हैं और वे दवाइयाँ आपके जो शरीर में साइड इफ़ेक्ट करती है वो अलग से बहुत ज़्यादा परेशान करती है। तो आपको तिल अच्छे से भून लेना है और तिलों को भून जाने के बाद आपको 1 गिलास दूध इसके अंदर डाल देना है और अब इस दूध को अच्छे से पकाना है। तो जो ये नुस्खा बनेगा फ्रेंड्स, ये आपके सिर से लेकर पैर तक के दर्द को खत्म करेगा, आपकी नसों का जो ब्लॉकेज है उसे ठीक करेगा। जैसे नसों में ऐंठन हुई रहती है, सुबह हम उठते हैं हमारे पूरे शरीर में अकड़ाहट रहती है, तो आपकी उस अकड़न को भी दूर करेगा, शरीर में फुर्ती लाएगा और आपके शरीर की दिन भर की थकान को ये दूर करेगा। और इसको पीने से फ्रेंड्स आपको नींद बहुत अच्छी आएगी। ये बहुत ही ज़्यादा गुणकारी दूध बनता है। इस तरह से अगर आप दूध लेकर के रोज़ाना सोएंगे, तो इसे आपको कैसे लेना है, कितनी मात्रा में लेना है, ये सारी जानकारी मैं आपको आगे इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे घरेलू उपाय रोज लेकर के आती हूँ। तो मैं आपको सारे उपाय वे बताती हूँ जो खुद पर आजमाती हूँ, बहुत ही पुराने जमाने के हैं, जो बड़े बुजुर्गों के बताए हुए हैं, उन्हीं के हिसाब आपके सामने शेयर करती हूँ। तो आप इन्हें जरूर यूज करके देखिएगा फ्रेंड्स, आपको ये उपाय बहुत ही ज़्यादा आपके काम आएंगे। अच्छे से दूध को उबालना है, जब दूध पर 3 से 4 उबाल आ जाए तभी आपको गैस का फ्लेम बंद करना है। गैस का फ्लेम बंद करने के बाद फ्रेंड्स आपको इसे मीठा करने के लिए गुड़ डालना है। आपको इसमें चीनी बिल्कुल भी नहीं डालनी है, क्योंकि चीनी आजकल हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक है। तो आप इसे गुड़ को अच्छे से इस तरह से बारीक करके इसमें डाल दीजिएगा, जिससे अच्छे से इसमें घुल जाए। तो ऐसे अच्छे से घोल करके आपको इसे 1 गिलास में निकाल लेना है। तो आप इसे छान कर बिल्कुल भी ना पिए, क्योंकि जो ये तिल होते हैं ये हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। तो आप इसको बिना छाने ही आपको ये तिल सहित ही पीना है और आप देखिएगा आपके शरीर में 2 दिन में ही आपको फर्क लगना नजर आएगा। आपके घुटनों का दर्द दूर होगा, घुटनों से कटकट की आवाज़ आती है वो दूर होगी। आप इसे बच्चों को भी दे सकते हैं, इसे आप बच्चों से लेकर बड़े बुजुर्गों तक किसी को भी दे सकते हैं, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। बस इसकी मात्रा का आपको ध्यान रखना है। अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो इसे आधा गिलास दें, और अगर आप बड़ों को दे रहे हैं तो इसे एक बड़ा फुल गिलास भर के आप दे सकते हैं। और इसे आपको रात को लेकर के सोना है।
जैसे ही आप सोने के लिए जा रहे हैं, सोने से 10 मिनट पहले इसे पी करके सोएंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी नींद आएगी। और जैसे सुबह आप उठेंगे आपके शरीर में ना अकड़न रहेगी, बिल्कुल बहुत ही अच्छा आपका हल्का फुल्का शरीर रहेगा। और इसको पीने से आपकी दिन भर की थकान मिट जाएगी, आपके शरीर में बिल्कुल भी आलस नहीं रहेगा। तो आप इसे घरेलू उपाय को जरूर लेकर के देखिएगा, आपको इससे बहुत ही ज़्यादा फायदे मिलने वाले हैं। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।